अपने बिलार मौसी के 3 ऐसे फैक्ट्स जो आपको बिल्ली को दूध पिलाने से पहले जरूर पता होने चाहिए। फैक्ट नंबर 1, बिल्लियां एक नहीं दो नहीं बल्कि अपने मुंह से 100 तरह तरह की आवाजें निकाल सकती हैं। फैक्ट नंबर 2, ये कामचोर बिल्लियां पूरे 24 घंटे में 12 से 16 घंटे तो बस सोती ही रहती हैं। फैक्ट नंबर 3, अपने प्यारे बिल्ली के शरीर में 230 से लेकर 250 तक हड्डियां होती हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।